हेलो गाइस, हमारे सामने है एलजी का डबल इन्वर्टर एसी और इसमें जो प्रॉब्लम आ रही है वो CH05 की आ रही है। वायरिंग वगैरह हमने सब कुछ चेक कर रखी है, लेकिन एसी में फिर भी CH05 की प्रॉब्लम आ रही है। आप देख सकते हैं कनेक्शन के तार एक बार सब कुछ हमने चेक कर लिया अच्छे से। पीसीबी इसकी एक बार हम करा चुके रहे पहले, लेकिन फिर भी दोबारा इसमें यही प्रॉब्लम आ रही है। CH05 कोड शो कर रहा है और इसकी फैन ब्लोअर मोटर नहीं चल रही। तो सभी का जल्दी जल्दी अपना कमेंट करें वीडियो में और बताएं हमें कि इसमें क्या क्या प्रॉब्लम हो सकती है और हम इसको किस तरह से ठीक कर सकते हैं। कम्युनिकेशन वगैरह हमारी ठीक है, ओके है सब कुछ। बाकी कोई दूसरा ऑप्शन हो तो आप हमें बताओ कमेंट करके अपने टाइम में कि क्या प्रॉब्लम हो सकती है। थैंक यू फॉर वॉचिंग आवर वीडियोस। चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।